अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एक रेफ्रिजरेटर चेक करने के लिए आया हूँ जिसका कंप्रेसर जल गया था। ये मैंने इसमें न्यू कंप्रेसर इंस्टॉलेशन किया है। पहले इसमें कंप्रेसर थोड़ा सा छोटा लगा हुआ था, फिर मैंने इसमें थोड़ा सा बड़ा कंप्रेसर लगा दिया, 1-2 नंबर बड़ा लगा दिया ताकि फ्रिज जो है इनकी माशाल्लाह ओके चले और सही तरीके से चल जाए। अभी मैंने इसको वैक्यूम पे लगाया हुआ है। जैसे ही मैं इसको गैस देता तो वो भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, आप लोग सिर्फ वीडियो को देखते हैं, देखने के बाद आप लोग ना लाइक करते हैं ना सब्सक्राइब करते हैं, तो यार आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे तमाम व्यूवर्स जो हैं, व्यूवर्स के अलावा भी जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। और जिसको जो भी मसला आए ना क्लियर हो तो मुझे कमेंट में मैसेज कर दिया करिएगा ताकि मैं आपके कमेंट का जवाब दे सकूं और जो भी मसला आपका हल करवा सकूं। अभी मैं जो है इसे गैस लगाने लगा हूं, इंशाल्लाह ऐसे गैस लगाने लगा हूं। जैसे इसे गैस लगाता हूं तो वो भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। मेरी वीडियो को मुकम्मल देखकर और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो यार रमज़ान का महीना है यार, प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो भी न्यू व्यूवर्स हैं मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबी करने के लिए माजरत हाँ हूँ और इसकी थोड़ी सी सेटिंग करने के लिए मैं लग गया था, इसके लिए वगैरह कर रहा था। थोड़ा सा
मैं इसे गैस डालने लगा हूँ। ये मैं इसकी लाइन लगाने लगा हूँ सिलेंडर के साथ और 134 गैस है। तो कोशिश किया करें कि कस्टमर से जो है थोड़े से चार्जेस जो है इसी हिसाब से ले लिया करें कि इसमें गैस यूएसए की डाला करें। यूएसए की कोशिश किया करें कि कस्टमर को कहा करें कि हम आपको एक नंबर काम करके देंगे और यूएसए ही गैस डाला करें, उसके अलावा कोई गैस इस्तेमाल ना किया करें, क्योंकि यूएसए सबसे बेहतरीन गैस है। ये पुरानी से पुरानी रेफ्रिजरेटर में भी आप लोग डालेंगे तो वो माशाल्लाह सही तरीके से वर्किंग करेगी। अगर आप उसमें कोई गैस और डालेंगे, किसी और कंपनी की डालेंगे, डॉलर्स वगैरह की, तो वो बहुत कम वर्किंग करती हैं। न्यू फ्रिज में तो वो वर्किंग कर जाएगी, लेकिन पुरानी फ्रिज में, रिपेयरेबल फ्रिज में वो वर्किंग नहीं करेगी। मेरे चैनल को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इसमें जब रेफ्रिजरेटर मुकम्मल हो जाती है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit from the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. दोस्तों ये रेफ्रिजरेटर माशाल्लाह मुकम्मल हो गई है, बिल्कुल ओके हो गई है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसके दोनों जो नीचे वाला है ना और ऊपर वाला है ना, दोनों ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ कि ये रेफ्रिजरेटर माशाल्लाह से बिल्कुल ओके हो गई है। ये देखें, ऊपर भी माशाल्लाह से बिल्कुल वर्किंग कर रही है और नीचे भी माशाल्लाह से बिल्कुल ओके वर्किंग कर रही है। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। खुदा हाफिज़।